बाहर ज़बरदस्त बारिश हो रहा है और ये बारिश का मज़ा लेने के लिए मैं बाहर जा सकता हूँ क्योंकि मेरे को एक काम है, ऑफिस से रिलेटेड काम। तो चलो आपको थोड़ा व्यू दिखा दूंगा। बारिश भी खतरनाक हो रहा है, देख लो। तो ज़बरदस्त बारिश हो रहा है। बिजली भी मार रहा है अच्छा से। नमस्कार नमस्कार। आओ था खोलो नहीं। खोली तो लगी और नहीं आता। मेरा दोस्त आ गया है। बुलाई दिया बंद कर दिया। खोल मैंने ये खोला था। पड़ेऊ हाँ ना गाटा बुलेला परा। बाप रे तो उड़ा के ला रहे। वर्षा मजा नहीं रुह तो आराम चला तो जमती गल ब्रेक फेक धरबन रो बाप रे। हम लोग अभी कटक जा रहे हैं। ज़बरदस्त बारिश हो रहा है तो एक काम से भी कटक जाना पड़ेगा। तो हम लोग एक जगह में रुके हुए, मैं तुझे थोड़ा एक वीडियो बना लेता हूँ और बाकी आप लोग वीडियो को एंजॉय करो। हाँ
दौज दौज फोटो नहीं चौक पड़ी नहीं चलो गरम पड़ा चल पड़ा बार नहीं पड़ा जीवा पैसा हाँ राम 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 भाई एक जगह गरम गरम मिल गया हमें बड़ा, तो हम लोग सोचे चलो थोड़ा खा लेते हैं। खोल लीजिए ब्रा कौन है जी धूली कादो स्क्रैच केम देला किए नहीं थिला एटा एटा सठी ना एटा त आग्रो हितला टीनोडा जो रखाई नथला साइड रे को टीनो टीनोडा ए जो मु जोडी गाड़ी पार्क करथले ता साइड रे उडे टीनो रखा हितला या ऊपर के दिला हैं ऊपर के दिला से टीनो उडी जाई छिका ए हे छड़ छड़ को खोल ले जी ब्रा ओह डिक्की खोल ले जी बंद अच्छी सैनिटाइजर अच्छी सैनिटाइजर मार दे खाई दवा